Hello everyone, welcome back to my channel, it's English time. So I wish you a very happy new year in advance. So as you know that we are on the topic prepositions. We have covered the two videos previously. So for those videos, you can go back to my channel and read from them. So now we'll do the last video of this topic. So let's get started. So our next rule is rule number 15. In this we learn the use of for and since. For और since दोनों का means होता है say. For हम use करते हैं period of time के लिए और since का use हम करते हैं specific point of time के लिए. Period of time में कुछ proper होता भी है और नहीं भी. और specific point of time में हम एक proper time के बारे में बताएंगे कि इस point पे. For example, for हम use करते हैं जब हम किसी proper seconds के बारे में बताएं. For example, 20 seconds, 30 seconds, 40 seconds. Or minutes, like that, 20 minutes, 30 minutes, hours, 2 hours, 3 hours, 4 hours, few hours, then days. इसमें हम number of days बताते हैं, 2 days, 3 days, 4 days. Proper day के बारे में, किसी proper day, Monday, Tuesday के बारे में नहीं कहते, हम इसमें सिर्फ दिन बताते हैं, कितने दिन, 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन. Just like that, weeks, months and years. And it has a long time. मतलब लॉन्ग टाइम के लिए हम फॉर यूज़ करते हैं. फॉर फ्यू आवर्स एक लॉन्ग टाइम हो गया. कोई स्पेसिफिक टाइम नहीं होता इसमें. दो दिन तीन दिन बताते हैं हम. एक हफ्ता, दो हफ्ते और मंथ्स, टू मंथ्स, थ्री मंथ्स, फोर मंथ्स, फ्यू इयर्स. फॉर एग्जांपल, आई हैव नॉट मेट हर फॉर इयर्स. मतलब मैं उससे काफ़ी सालों से नहीं मिली. फॉर इयर्स, प्रॉपर इयर्स नहीं बताया कि एक साल दो साल के लिए नहीं मिली. सो द नेक्स्ट इज सिंस. इसमें हम प्रॉपर पॉइंट ऑफ टाइम के बारे में बताते हैं. फॉर एग्जांपल, ओ क्लॉक, लाइक 8 o'clock, 9 o'clock. नेक्स्ट इज द नेम ऑफ वीक और नेम ऑफ डेज. मंडे, ट्यूसडे, वेनसडे, सिंस मंडे, आई हैव नॉट मेट हर सिंस मंडे. और नेम ऑफ मंथ, लाइक सिंस जनवरी, सिंस फेब्रुअरी. एंड इसमें हम स्पेसिफिक ईयर के बारे में बताते हैं. फॉर एग्जांपल, 1983, 1920, 2000. And then and when. For example, she has been doing her work since 9 o'clock. मतलब वो 9 बजे से काम कर रही है. इसलिए यहाँ पे since आया. जब हम किसी proper specific point of time के बारे में बात करेंगे तब हम since लगाएंगे. और जब कोई proper time नहीं होगा, एक time period होगा सिर्फ, तब हम उसमें for लगाएंगे. So now this is the last rule. It is rule number 16. It has the prepositions beside, besides, along and along with. Beside means next to or adjacent. Next to means just baad wala. Usko hum kehte hain beside. Aur besides in addition to. Matlab ke alawa. Iske alawa hum ye kaam kar sakte hain. Along means saath saath. And along with means ke saath. For example, you are sitting beside me. Matlab tum mere just baad baithe ho. Mere just next baithe ho tum. I have 3 other coats besides this. मतलब इसके अलावा मेरे पास 3 और coats हैं. She is walking along the road. जैसे हम कहते हैं road के साथ साथ चलना, तो उसे हम कहते हैं along the road. The last is I am walking along with my friend. मैं अपने friend के साथ चल रही हूँ. So I am walking along with my friend. So that's all with the explanation of the prepositions. So now here is a list of prepositions with the Hindi meaning. So I have made this to make you more clear about the prepositions and the correct use of them. So by reading these lists, you will get to know what are the proper meaning of the prepositions and how and where you can use the prepositions in the correct sentences. So here you can see the 4 columns. The first is English preposition and the Hindi meaning. The second is English preposition and with the Hindi meaning. The first preposition is about. इसे हम कहते हैं हिंदी में के बारे में. जैसे किसी के बारे में बताना, तो टेल मी अबाउट समथिंग, तो किसी के बारे में बताओ. अबव, ऊपर. अक्रॉस, के पार. जैसे हम कहते हैं अक्रॉस द रोड, उस पार, रोड के पार. आफ्टर, के बाद. किसी चीज़ के बाद आने वाली चीज़ को हम आफ्टर कहते हैं. अगेंस्ट, के खिलाफ. किसी के खिलाफ कुछ बोलना, उसे हम कहते हैं अगेंस्ट समवन. The next is among.
के बीच में, जैसे मैंने आपको बताया था काफी लोगों के बीच में, काफी चीजों के बीच में जब हम बात करें तो उसे हम अमंग यूज करते हैं वहां। द नेक्स्ट इज अराउंड, मीन्स चारों ओर। फॉर एग्जाम्पल, द अर्थ रोटेट्स अराउंड द सन, सन के चारों ओर अर्थ घूमती है, तो इसलिए हम कहेंगे द अर्थ रोटेट्स अराउंड द सन। एज मीन्स जैसा, एज यू से, जैसा आप कहें। द नेक्स्ट इज एट, मीन्स पर। द बुक इज केप्ट एट द टेबल, और बुक टेबल पर पड़ी है। द नेक्स्ट इज बिफोर, से पहले। आफ्टर किसी चीज़ के बाद आने वाली चीज़, और बिफोर किसी चीज़ से पहले आने वाली चीज़। द नेक्स्ट इज बिहाइंड, के पीछे। द कैट इज सिटिंग बिहाइंड द चेयर, कैट चेयर के पीछे बैठी है। बिलो नीचे, बीनीथ का मीन्स भी होता है नीचे। फॉर एग्जाम्पल, द कैट इज सिटिंग बिलो द टेबल, टेबल के नीचे है, और अंडर द टेबल। बीनीथ, यू कैन से वी आर सिटिंग बीनीथ द ट्री, मतलब हम पेड़ के नीचे बैठे हैं। बिसाइड, बगल में, या नेक्स्ट टू, जैसे मैंने आपको पिछली स्लाइड में कहा था। बियॉन्ड, परे, दिस इज बियॉन्ड योर रीच, ये तुम्हारी रीच से परे है। बट, लेकिन। बाय मीन्स द्वारा, दिस इज डन बाय मी, ये मेरे द्वारा किया गया है। डिस्पाइट, के बावजूद। डाउन मीन्स नीचे, गो डाउन स्टेयर्स, नीचे जाइए। ड्यूरिंग, दौरान, इसे हम कहते हैं इस दौरान हमें ये काम करना है। आई हैव टू डू दिस वर्क ड्यूरिंग दिस पीरियड ऑफ टाइम। सो द नेक्स्ट इज एक्सेप्ट, सिवाय। एक्सेप्ट दिस आई विल डू सो एंड सो वर्क, इसके सिवाय मैं ये काम करूँगा या करूँगी। द नेक्स्ट इज फॉर, मीन्स के लिए। आई विल डू दिस वर्क फॉर यू, ये काम मैं आपके लिए करूँगी। फ्रॉम, से। इन, में, जैसे कि मैंने आपको कहा था, इन में, इनसाइड भी होता है अंदर, मीनिंग ऑलमोस्ट सेम होते हैं में और अंदर। इन हम यूज़ करते हैं जब कोई चीज़ कवर्ड पूरी तरह ना हो, कोई बॉक्स उसके अंदर कुछ सामान रखा हो। इन टू का मीनिंग भी होता है में। नियर, निकट, मतलब कोई चीज़ आपके पास हो। नेक्स्ट मतलब अगली आने वाली चीज़, अगला। ऑफ की या का। आउट मीन्स बाहर। आउटसाइड का मीन्स भी होता है बाहर। ओवर के ऊपर, मतलब कोई चीज़ किसी चीज़ के ऊपर है मगर सरफेस से टच नहीं करती। सिंस के बाद से, मतलब इस टाइम के बाद से वो काम हो रहा है। देन से, थ्रू के माध्यम से, या जैसे हम कह सकते हैं कि द थ्रेड इज पास्ड थ्रू द बीट्स, मतलब बीट्स के बीच में से, थ्रू बीट्स के बीच में से थ्रेड को पास किया गया है, तो भी हम थ्रू यूज करते हैं। टिल, जब तक, मतलब टिल यू से, जब तक आप कहें। टू से, टूवर्ड की ओर, शी इज वॉकिंग टूवर्ड्स मी। अंडर नीचे, अप ऊपर। नेक्स्ट इज विद, साथ। विद इन अंदर। विदाउट बिना। अकॉर्डिंग टू के अनुसार, लाइक आई विल डू दिस वर्क अकॉर्डिंग टू यू, आपके अनुसार ये काम करूँगी। बिकॉज ऑफ की वजह से, दिस इज़ बिकॉज ऑफ यू, ये आपकी वजह से हुआ। फार फ्रॉम, दूर से। इन साइड ऑफ के अंदर। इंस्टेड ऑफ के बजाय, आई विल डू सो एंड सो वर्क इंस्टेड ऑफ दिस, इसके बजाय ये काम करना। नियर टू के पास। नेक्स्ट टू, निकट या के नज़दीक। आउटसाइड ऑफ के बाहर। एज फार एज, जहाँ तक। एज वेल एज, तक, सॉरी तथा। इन एडिशन टू के अतिरिक्त, के अतिरिक्त। इन फ्रंट ऑफ के सामने, मतलब आई एम स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ द मिरर, मैं मिरर के सामने खड़ी हूँ। इन स्पाइट ऑफ के बावजूद। ऑन बिहाफ ऑफ की ओर से, मतलब ऑन बिहाफ ऑफ होल फैमिली, आई थैंक यू, पूरी फैमिली की ओर से मैं आपको थैंक यू बोलती हूँ। दिस, यह। दैट, वह या की। दीज, ये। एंड दोज, उन। सो दीज वर द ऑल प्रेपोजिशंस।
I have explained you in the Hindi meaning also. So you can learn this and we'll get the prepositions clear, like where to use the proper preposition. So now here is the practice question for you. The question says, fill the gaps with the suitable prepositions. You have to fill the proper suitable gaps in the following. So the first one is, I passed my BA dash the age of 20. The girls are sitting dash the benches. My brother is dash England these days. I shall see her dash the 10th of September. He came back dash India dash 1972. She will be admitted to school dash Monday. He is firm dash his opinion. The cat jumped dash the table. She lived dash England dash 1970-80. Come and sit dash me. She has written many books dash politics. I have three other books dash this. So whichever preposition you find suitable in the blanks, you can fit them in the following sentences. And you can match these or your answers with my answer that I have provided you in the end of the video. The question number two is that you have to write the correct preposition with the following words. First one is compliment, congratulate, angry, transform, and beware. So you have to fit the correct preposition in the following words that you find are correct with these words. So now here are the answers for those two questions. You can match your answers with mine and you can get to know how much you have understand with my videos. So this is the answer for the question number 2. So now the topic is completed. So thanks for watching my video. I hope my video was helpful to you. If you find my videos helpful to you, please like my video and comment in the box below and subscribe my channel and press the bell button. And please share with your loved ones. Thank you.